दक्ष चौधरी को पुलिस ने कुत्ते की तरह पीटा, और ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ, उनके ही कुछ शुभचिंतक कह रहे हैं, देखिए। इसलिए जब पुलिस ने इन्हें कुत्ते की तरह पीटा, आप लोग अपनी आंख से देख सकते हो, ये देख सकते हो मेरे आंख पे, दक्ष भाई के आंख पे, ये सर पे, और भाई का कंधा तोड़ दिया मार के। कम से कम 20 मिनट कंटिन्यू जूतों के सोलों से जमीन पे लेटा के मारा गया, नॉन स्टॉप मारा गया। दोस्तों, आप इस बारे में क्या सोचते हैं? क्या पुलिस ने इनके साथ सही किया या गलत किया? कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टा